वीडियो है वो सच में बहुत ही ज्यादा कमाल की होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास है एक ऐसा रोबोट जिसकी कीमत है लगभग 1 करोड़ रुपए। मेरी बात कहाँ ढूंढोगे इस शहर में क्लब तुम आधी रात। Don't waste your time, अब सुन लो तुम मेरी बात। जब आप वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तभी हम इसके गेट खोलेंगे और वो चीज आपको दिखाएंगे कि वो जो चीज है वो है सही में टाइटेनियम आर्मी के भी आफ्टर जो चले ये वो